मैं विकास कुमार सौभाग्य और मेरी चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं बताऊंगा आपको किसी भी नंबर का क्यूब करना, जो कि 4 तरह के होते हैं, जो मैं आज आपको बताऊंगा। जैसे कि पहला है जो नंबर स्टार्ट होते हैं 1 से, जैसे कि 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17 एंड सो ऑन। दूसरा जो नंबर एंड होते हैं 1 से, जैसे कि 21, 31, 41 एंड सो ऑन। सेम नंबर 22, 33, 44, 55 एंड सो ऑन। डिफरेंट नंबर जैसे कि 23, 24, 25, 32 एट्सेट्रा एंड सो ऑन, बहुत सारे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला नंबर है क्यूब निकालना, रूल 1, जो कि नंबर स्टार्ट होते हैं 1 से। तो चलिए हम पहले एग्जांपल ले लेते हैं। अगर हमें निकालना 12 का क्यूब, जो स्टार्ट होते हैं 1 से, तो क्या करते हैं इसके लिए हम, बहुत ईजी है। हम 12 का 1 लिख लेते हैं, 2 का 2 लिख लेते हैं, फिर इसके बाद हम इस 2 का स्क्वायर कर देते हैं 4, फिर इसी 2 का क्यूब कर देते हैं जो आता है 8। ठीक है, तो बस जब हमने ये कर लिया तो हम क्या करते हैं, अगले स्टेप में पहला और दूसरा, पहला और लास्ट क्रॉस कर देते हैं और इस 2 का डबल कर देते हैं। 2 का डबल हो गया 4 और इस 4 का डबल हो गया 8। अब इन सबको ऐड कर दीजिए। 8 को ऐड किया तो 8 आ गया। 8 4 ज़ा 12 का 2, कैरी 1, 3, 3 4 7 हो जाएगा 1, तो 1728। तो ऐसे ही आप किसी भी नंबर का क्यूब कर सकते हैं जो स्टार्ट होता है 1 से। बहुत ईजी है, बहुत जल्दी, 1 या 2 सेकंड, ज़्यादा 3 सेकंड में आप इसका क्यूब कर सकते हैं। चलिए एक और एग्जांपल ले लेते हैं। अगला एग्जांपल ले लिया हमने 14। चलिए 14 का बताइए जल्दी से। अगर हमें 14 का क्यूब करना है तो 1, उसके बाद हमने ले लिया 4 का, क्या होता है हमारा 4 लिख लिया। 4 का स्क्वायर क्या होता है हमारा 16। 4 का क्यूब होता है 64। तो हमने क्या करा, पहला लास्ट क्रॉस कर दिया, 4 का डबल कर दिया 8 और 16 का डबल कर दिया 32। तो ठीक है, अब ये देख लीजिए, जो लास्ट वाला नंबर है इसको हमने लिख लिया 4, 6 को यहाँ कैरी कर दिया, तो 6 6 12 13 14। अब इसको सबको ऐड कर दीजिए, सॉरी 32 और 16, 32 10 42, 42 6 48, 48 6 54, 54 का 4 हाथ से लगी, कैरी किया, फिर हमने दोबारा 5, तो हो गया 8 4 12, 12 5 17 का 7, कैरी किया 1, तो इसका क्यूब आ गया हमारा 2744। ऐसे ही आप किसी भी नंबर का निकाल सकते हैं। तो चलिए अब हम दूसरा रूल ले लेते हैं, जो नंबर एंड होते हैं 1 से। ठीक है, तो जैसे कि 21 का क्यूब निकालना है हमें। तो 21 का क्यूब बहुत ही इजी है। जस्ट उसका रिवर्स प्रोसेस कर दीजिए, जो हमारा रूल नंबर 1 था। तो देखिए कैसे करना है। इसमें 2 1, यहाँ से 2 1 2 हो गया, फिर 2 का स्क्वायर 4, फिर 2 का क्यूब 8। ठीक है, पहला इसमें भी सेम कर दीजिए, पहला लास्ट क्रॉस कर दीजिए, इसका डबल कर दीजिए, 4 का डबल 8, 2 का डबल 4, तो 1 6 8 4 12 का 2 हासिल 1, तो इसका क्यूब कितना हो गया 9261। चलिए एक और एग्जांपल देख लेते हैं, 31 का कर लेते हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया था, लिख लीजिए रिवर्स में, 1 3, 3 का क्यूब 9, फिर 3 का क्यूब 9, फिर 3 का क्यूब किया 27। तो चलिए पहला और आखिरी क्रॉस कर दीजिए, 3 का डबल 6, 9 का डबल 18, प्लस कर दीजिए 1 3 6 9, 18 और 9 27 का 7, कैरी किया 2, 27 2 29। तो ये हो गया आपका आंसर। तो दोस्तों फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। आगे आपको जो रूल नंबर 3 है
4 है, जिसमें कि हमें सेम नंबर का और डिफरेंट नंबर का स्क्वायर करना है। वो मैं आपको बताऊँगा अगली वीडियो में। फ़िलहाल आप अभी के लिए मैं आपसे अलविदा लेता हूँ। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। धन्यवाद।